Welcome to Automobile Brothers. We are going to learn about slot milling. In previous videos we have already covered milling exercise. Now we are going to proceed toward the slot milling. आइए स्टार्ट करते हैं। तो स्लॉट मिलिंग का एग्जांपल लेते हैं। तो आपके सामने दिख रहा है आपको कि एक प्लेट है 100 बाई 100 की। इसमें आपको स्लॉट करना है 37 डेज का, लाइक 24 डायमीटर हो गया, और स्लॉट होना चाहिए यहाँ पे। ये आपको दिख रहा है जो इसका दे रखा है 6 सेंटीमीटर। ये इसका साइड व्यू है। तो बेसिकली आप इसमें सीखेंगे कि एक सब प्रोग्राम को कैसे कॉल करते हैं। अपन क्या करते हैं, इसमें एक लीनियर और सर्कुलर इंटरपोलेशन चलाएंगे, ऑटोमेटिकली फीड लेता रहेगा। तो उसके लिए सर्कुलर इंटरपोलेशन लगाना पड़ेगा और उसके लिए आपको एक सब प्रोग्राम कॉल करना पड़ेगा। तो सीखेंगे कैसे आगे सब प्रोग्राम कैसे कॉल करते हैं। आइए शुरुआत। सबसे पहले नोटपैड खोलते हैं। तो यहाँ पे मैं प्रोग्राम लिखते रहूंगा और आपको इसको बेसिकली सबसे पहले अपन क्या करते हैं, कोई प्रोग्राम लिखने से पहले उसका प्रोग्राम नेम डाल। प्रोग्राम नेम स्टार्ट होता है कैपिटल से, कैपिटल 00001 ले। आप 4 अक्षर का कोई भी प्रोग्राम लिख सकते हैं, डिपेंड करता है कि क्या इच्छा है, टोटली डिपेंड्स ऑन यू। उसके बाद अपन डालते हैं कि आप यूनिट क्या लेना चाहते हैं। उसके लिए मैं लेता हूँ G21। G21 का मतलब मैट्रिक यूनिट ले रहा हूँ, और G94 के यहाँ पे फीड देना स्टार्ट करते हैं मैंने। उसके बाद आता है मैं लूंगा यहाँ पे इंक्रीमेंटल और एब्सोल्यूट। तो इसमें मेरे को चूज करना है, चलो मैं एब्सोल्यूट लेता हूँ। आप इंक्रीमेंटल भी ले सकते हैं, जैसे कि फर्स्ट वीडियो में समझाता है इंक्रीमेंटल और एब्सोल्यूट के बारे में डिफरेंस क्या होता है। एब्सोल्यूट और इंक्रीमेंटल में बेसिकली डिफरेंस है कि अगर आप इंक्रीमेंटल ले रहे हो तो आप पीछे वाले पोजीशन से ही काउंट करोगे, लेकिन आप एब्सोल्यूट ले रहे हो तो आपको पहली वाली पोजीशन है वहां से काउंट होगा। तो एब्सोल्यूट थोड़ा डिफिकल्ट रहता है, जनरली इंक्रीमेंटल फॉलो करते हैं, बट लेकिन शुरुआत में आप एब्सोल्यूट ले सकते हैं। जैसे कि शुरुआत है तो मैं यहाँ पे ले सकता हूँ G90, उसके बाद मैं G28 मैंने रहता है होम पोजीशन के लिए होता है, और Z0 पे मैंने सेट कर दिया मैंने मशीन में। उसके बाद वापस से मैंने G28 X0 देन Y0, तो ये मैंने मशीन में कोऑर्डिनेट फिक्स कर दिए हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं टूल चेंज करूंगा M0 से T01। ये जनरली आपको हर प्रोग्राम में करना पड़ेगा, ये बेसिक है, यहाँ से आप लगा सकते हैं। M03 ये मेरे को स्पीड के लिए होता है, बेसिकली टूल चेंज कर लिया। मेरे को अभी स्पीड देना है, उसको स्पीड देता हूँ 1000, 500, 1000, depends on you, there's no problem, or requirements on application, basically you can choose the feed rate। अब मशीन को अपन जहाँ से शुरुआत करना है वहाँ लेके जाएंगे, तो उसके लिए अपन होम पोजीशन के लाइक G00 किसको देते हैं, तो G00 मैं देता हूँ यहाँ पर G00 X0 Y0, और अपन थोड़ा सा डेप्थ रखते हैं क्योंकि मेरे मटेरियल को कोई नुकसान ना पहुंचे, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे अपन हाइट पे रखेंगे मशीन को Z5। यहाँ से मेरा ऑपरेशन शुरू होगा। यहाँ से मैं लीनियर इंटरपोलेशन दूंगा, इसको G01 आराम से जाएगा। लीनियर इंटरपोलेशन देने के बाद मैं इसको Z0 पर लेके आऊंगा। धीरे धीरे फीड रेट के हिसाब से मशीन का टूल मेरा मटेरियल तक जाएगा, जो कि सीट मेरा मटेरियल मेरी सीट है 100 बाई 100 की। तो Z0 मैंने फीड रेट दी यहाँ पे F50, मतलब बहुत ही स्लोली F50 के हिसाब से मशीन को टूल सीट को टच करने लगे। उसके बाद मुझे सब प्रोग्राम कॉल करना पड़ेगा यहाँ से। तो यहाँ से सब प्रोग्राम कॉल करने के लिए मैंने बताया था आपको कि अपन यूज करते हैं M98। तो M98 यहाँ सब प्रोग्राम एक बार ये देख लीजिए कि कैसे सब प्रोग्राम कॉल करते हैं। P00 देन योर प्रोग्राम नंबर 900, जैसे तो मेरा ये सब प्रोग्राम नंबर है ये 900, P00 ये एक स्टैंडर्ड। तो जो भी कुछ होगा इस प्रोग्राम के अंदर होगा वो अपन के बाद, जैसे मेरा सब प्रोग्राम कॉल हो गया, मेरा ऑपरेशन हो गया, उसके बाद मैं क्या करूंगा, G01 से वापस से Z5 पे पहुंचूंगा। मेरा काम हो चुका है तो मैं टूल थोड़ा ऊपर उठा लूंगा मशीन को। तो G01 Z5 वापस से हम पोजीशन पर आ जाएंगे अपन G28 X0 Y0 Z0, जहाँ से अपन ने स्टार्ट किया था वहीं आ चुके हैं। और उसके बाद M05 स्पिंडल ऑफ, M30 यहाँ पे प्रोग्राम ऑफ हो गया। तो बेसिकली मेरा प्रोग्राम एंड हो गया M30। तो अब बेसिकली आप सोच रहे होंगे कि हमने कुछ लिखा ही नहीं प्रोग्राम। यहाँ पे जो M98 लिखा था वहाँ पे वही मेरा प्रोग्राम है बेसिकली, उसको अपन नीचे लिखेंगे। यहाँ पे बड़ा ही सिंपल सा है। वापस से एक सब प्रोग्राम कॉल करते हैं जो कि अपन ने ऊपर करा, उसका डिटेल्स नीचे लिखा है 0900 दिस वाज माय प्रोग्राम नाउ। अब यहाँ से मैं इंक्रीमेंटल लेता हूँ G91, बेसिकली सिंपल प्रोग्राम है। G01 Z-1 F50 G90 लीनियर इंटरपोलेशन G01 X5 कोऑर्डिनेट के हिसाब से देख सकते हैं S5 Y0 कहाँ होगा। तो बेसिकली अपन ने G00 इस पॉइंट को लिया है, ये G00 है। तो मैं यहाँ से स्टार्ट करूंगा प्रोग्राम। तो G00 के बाद मैं यहाँ से G01 X5 Y0, तो यहाँ पे कहीं होगा X5 Y0। फिर जो मेरा नेक्स्ट पॉइंट होगा वो यहाँ से स्टार्ट होके सर्कुलर इंटरपोलेशन जाएगा ऐसे करके, फिर इसी पॉइंट पे आएगा। फिर मैं यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ूंगा, फिर G15 पे जाऊंगा, ऐसे करके मैं आगे चलता जाएगा, और ये सर्कुलर इंटरपोलेशन थोड़ा करके चलता जाएगा। तो आपको दिखाऊंगा कि करके CNC मिल में कैसे वो मैंने एग्जीक्यूट किया। अभी मैं आपको सिर्फ प्रोग्राम समझा रहा हूँ। उसके बाद G01 X5 Y0, और उसके बाद अपन लिखेंगे सर्कुलर इंटरपोलेशन लेंगे यहाँ से G03 X-5 तक, Y0 और 5 तक। से मेरे ऑपरेशन चलते रहेंगे। फिर मैं X5 वापस से अपन X5 Y0 पर आ गए। तो मैंने यहाँ पे G03 नहीं लिखा, तो ये G03 ही कंसिडर किया जाएगा अगर कोई भी ऑपरेशन नहीं दे रखा है। तो प्रीवियस ऑपरेशन अपन कमांड में ले लेते। उसके बाद वापस से लीनियर G01
x5 पे था, वापस सर्कुलर इंटरपोलेशन होकर x5 तक आ चुका है। वापस से मैं x10 पे जाऊंगा, x5 से x10 y0, यहाँ से फिर सर्कुलर लूंगा -10। सिंपल पैटर्न है 10 रेडियस का। उसके बाद वापस से अपन सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे। तो मैं आगे से 10 से 15, 15 से 20, 20 से 25, तो ये पैटर्न आप देख सकते हैं। तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ तो उतना आपको टाइम वेस्ट होगा समझाने में, क्योंकि आप समझ चुके हैं कि सर्कुलर इंटरपोलेशन कैसे करते हैं। y0 R10, then again x15 पे जाएंगे, y0 के सर्कुलर इंटरपोलेशन g03 -15, सेम पैटर्न है आप देख सकते हैं यहाँ पे x15 y0 R15, सेम ऐसे आगे करें। तो ये मैंने डायरेक्ट लिख दिया है। पहले अपन ने क्या करा कि प्रोग्राम कॉल किया यहाँ पे g91 j0 z-150 x5 पे लेके गए अपन। उसके बाद अपन यहाँ से सर्कुलर इंटरपोलेशन होता गया है, तो अपन ने ये प्रोग्राम सब कॉल कर दिया यहाँ पे बेसिकली। तो उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस इस प्रोग्राम को रन करना है। आपके सामने प्रोग्राम एक बार देख भी सकते हैं कि आप प्रोग्राम में से क्या कर रहे हैं अपन। तो चलिए हम प्रोग्राम को रन करते हैं। तो यहाँ से प्रोग्राम में कॉपी करूँगा, CNC मिल खोलता हूँ। मैंने आपको बता रखा है CNC मिल कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे यूज करना है, आपको प्रीवियस वीडियोज में सब कुछ समझा रखा है मैंने। यहाँ से खोलेंगे तो यहाँ पे प्रोग्राम एडिटर में आप कॉपी कर देंगे। जी हाँ, मैंने प्रोग्राम कॉपी कर दिया। जी हाँ, एक गलती है कुछ, तो यहाँ बोल रहा है y0, तो मैंने y0 की जगह y0 कर दिया, तो मेरे को चेक करना पड़ेगा। तो गलती है बेसिकली मेरी लाइन नंबर 26 में। तो यहाँ से अपन चेक कर सकते हैं। अभी मैं लाइन नंबर 28 में हूँ, लाइन नंबर 33 है, 29, 27, थोड़ा सा और ऊपर करूँगा 26। जी हाँ, ये है गलती बेसिकली। तो गलती मिल चुकी है अपने को, y0 को y0 कर देंगे। वापस से सिंटैक्स को मैं रन करता हूँ, तो कोई गलती नहीं है। यहाँ पे मुझे अब स्लॉट मिलिंग था बेसिकली, तो मैं यहाँ पे एक टी स्लॉट टाइप कर लेता हूँ, टी स्लॉट मिल। सपोज मैं लेता हूँ 20 mm डायमीटर ले लेता हूँ, अच्छा कट करने के लिए हो गया। अभी यहाँ पे ये ब्लैंक थिकनेस मांग रहा है। तो बेसिकली मेरा 100 by 100 की सीट है, तो मैं ये करता हूँ, क्योंकि मैंने सेंटर से सीट के सेंटर से स्टार्ट किया है, तो 50, यहाँ पे -50। यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप ये नहीं करेंगे तो ये रन होना मुश्किल हो जाएगा। मैं 10 देता हूँ, इसको -4 देता हूँ, क्योंकि -4 तक चाहिए मेरे को। 6 mm का स्लॉट चाहिए मुझे। तो मैं चलिए मैं रन करता हूँ आपके सामने। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ 30 मोबाइल फ्रेम में कैसे रन होगा ये। तो ये मेरा टी स्लॉट है। देख पा रहे हैं यहाँ पे एक एक फीड करके सर्कुलर इंटरपोलेशन ले रहा है। जैसे जैसे अपन ने प्रोग्राम लिखा था वैसे वैसे एग्जीक्यूट हो रहा है। प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो चुका है। तो आइए मैं उसको 3D में भी दिखा सकता हूँ एक बार। तो ये मेरी सीट है, ये स्लॉट मिल जाएगा। G00 x5 तक आएगा, पूरा सर्कल लिया, वापस से आया x10 पे आया, फिर वापस x10 पे आएगा, x15 पे आया, फिर सर्कल लिया, x20 आएगा। ऐसे ही ये प्रोग्राम के हिसाब से रन करता रहेगा। x25, तो 25 बेसिकली रेडियस का लिया है, उसमें 37 था, बट कोई दिक्कत नहीं है। मेन चीज़ें समझना तो आप समझ चुके हैं। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो कृपया सब्सक्राइब करें मेरे चैनल। बहुत बहुत धन्यवाद।